तो आज मैं फिर से अपनी फैमिली के पास आ गई हूँ काफ़ी टाइम बाद। हेलो, गुड मॉर्निंग, कुल्लू कुल्लू। सुरे, इसको पसंद नहीं आया वीडियो बनाना, पसंद नहीं आया। बोल रहे इतना दिनों के बाद आए हो, खाली हाथ आए हो। छोटनकू को देखो, देखो भला, छोटी सी बच्ची पुआल खा रही है। और ये है खुल्लू बुल्लू। मेरे यहाँ 10 बज गए हैं तब भी धूप नहीं निकला है।